हार्ट साउंड्स। तो आज का टॉपिक है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड्स आर द साउंड्स प्रोड्यूस्ड बाय मैकेनिकल एक्टिविटीज ऑफ हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। तो जो हमने हार्ट साउंड्स हैं वो क्या हैं, वैसे ये साउंड्स हैं जो कि हार्ट की मैकेनिकल एक्टिविटीज़ के कारण प्रोड्यूस हो रहे हैं ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। हर एक कार्डियक साइकिल में कोई मैकेनिकल एक्टिविटीज़ होगी जिसके कारण क्या होगा, हार्ट साउंड प्रोड्यूस होंगे। ठीक है। अब हार्ट साउंड्स आर प्रोड्यूस बाय, मतलब क्या ऐसा क्या हो रहा है हार्ट में जिससे कि साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। तो पहला है फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू कार्डियक चैम्बर। जो अपने कार्डियक चैम्बर्स हैं, एट्रियम और वेंट्रिकल्स, उनके बीच में अगर ब्लड फ्लो हो रहा है तो जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है तो उसे हम जो है हार्ट साउंड कहेंगे। ठीक है। उसके बाद है दूसरा कॉन्ट्रैक्शन ऑफ कार्डियक मसल्स। अगर कार्डियक मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, अगर उसमें भी साउंड प्रोड्यूस होता है तो भी वो हार्ट साउंड कहलाएगा। और तीसरा है क्लोजर ऑफ वाल्स ऑफ हार्ट। अगर हार्ट की जो वाल्स हैं अगर वो क्लोज हो रही हैं तो उसमें भी साउंड प्रोड्यूस होगा, तो उसे भी हम हार्ट साउंड्स ही कहेंगे। ठीक है। नेक्स्ट है हार्ट साउंड्स आर हेयर्ड बाय प्लेसिंग द ईयर ओवर द चेस्ट और बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप और माइक्रोफोन। तो जो हार्ट साउंड है हम उसको कैसे हेयर करेंगे, मतलब कैसे सुनेंगे। तो दो मेथड है, या तो हम जो है अपने ईयर्स को चेस्ट के ऊपर रख कर तब सुन सकते हैं, या तो फिर हम स्टेथोस्कोप का यूज़ करके हार्ट साउंड को सुन सकते हैं। ठीक है। अब उसके बाद आता है डिफरेंट हार्ट साउंड्स। नेक्स्ट हेडिंग है डिफरेंट हार्ट साउंड्स। तो अलग अलग हार्ट साउंड्स हैं जिनको हमने डिवाइड किया है ईच कार्डियक साइकिल में। तो यहाँ पे क्या है, 4 हार्ट साउंड्स हैं। 4 हार्ट साउंड्स, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ। ठीक है। जो पहले निकलेगा वो पहला हार्ट साउंड, जो बाद में निकलेगा वो सेकेंड। इस तरीके से हमने फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ को डिवाइड किया हुआ है। तो जो फर्स्ट और सेकेंड हार्ट साउंड्स हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, क्लासिकल हार्ट साउंड्स। ठीक है। इन्हें हम क्या कर सकते हैं, स्टेथोस्कोप के यूज़ से भी सुन सकते हैं, एंड आर हेयर्ड बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप। ठीक। दीज टू साउंड्स आर मोर प्रोमिनेंट एंड रिसेंबल द स्पोकन वर्ड्स लव एंड डब। जो ये दो हार्ट साउंड्स हैं ये बहुत प्रोमिनेंट होंगे, हमें बहुत ईजीली सुनाई दे सकते हैं। और जो इनका जो वर्ड्स होंगे किस तरीके से सुनाई देंगे, तो लव और डब के फॉर्म में सुनाई देंगे हमें। ठीक है।